नमस्कार रादे रादे, मैं सच्चेदानन सींग कुश्वा किसी ने कहा है कि एक ही उल्लू काफी है बरबाद गुलिस्ता करने को हर साख फे उल्लू बैटा है अंजामे गुलिस्ता क्या होगा कहानी बहुमत के सत्य की एक बार किसी एक ब्रक्ष पर एक उल्लू बैठा हुआ था अचानक कहीं से एक हंस उड़ता हुआ उस ब्रक्ष पर आ बैठा हंस स्ववाविक रूप से बोला उफ कितनी गर्मी है सूर आज बहुत प्रचंड रूप से चमक रहे हैं हंस की बात सुनकर उल्लू बोला, सूर, सूर कहां है, इस समय गर्मी है, यह तो ठीक है, किन्तु यह गर्मी तो अंदकार बढ़ जाने से उवा करती है, हंस ने उल्लू को बहुत समझाने का प्रायत्न किया, कि सूर आकास में रहते हैं, उनका प्रकास संसार में फैलता है, तुम चंद्रमा की बात करते तो यह मैं समझ सकता था, देखो, तुमें किसी ने बैका दिया है, सूर यह प्रकास नाम की बस्तूं की संसार में कोई सत्ता ही नहीं है, इस परहंस ने उल्लू को समझाने का बहुत प्रायत्न किया, उल्लू का हट उतना बढ़ता गया, अंत म चलो बनके भीतर सखन ब्रक्षों के बीच जो भारी बटब्रक्ष है, उस पर मेरे सैकणों बुद्धिमान जाती भाई हैं, उन से निरना करा लो, हंस ने उल्लू की बात सुईकार कर ली, वे दोनों उल्लू के समुदाये में पहुँचे, उस उल्लू ने कहा, यह हंस कहता है कि आकास में इस समय सूर चमक रहा है, उसका प्रकास संसार में फेलता है, वह प्रकास गर्मी प्रदान करता है, सारे उल्लू हस पड़े, फिर चला कर बोले, क्या बाईयात बात है, ना सूर की कोई सकता है, ना प्रकास की, इस मूर्ख हंस के साथ तुम तु मूर्ख मत व इतना कैकर सभी उल्लू हंस को मारने जप्टे लेकिन अच्छी बात यह थी कि उस समय दिन था उल्लूओं को ब्रक्षों के अंदकार से बाहर कुछ दिखाई नहीं पड़ सका था हंस को उड़कर अपनी रच्छा करने में कठनाई नहीं हुई और हंस उड़ गया और उल्लूओं के उस सम्हूं से अपनी जान छुडा ली हंस ने उड़ते उड़ते अपने आप से कहा बहुमत सत्य को असत्य तो कर नहीं सकता किन्त उल्लूओं का जहां बहुमत हो वहां किसी समयज़ार को सत्य का प्रतिपादन करने में सफलता मिलनी कठिन ہी है चाहे वए सत्य का साच्छातकार भले ही कर चुका हो इसलिए कहा गया है कि उल्लों को समझाने से कोई फायदा नहीं क्योंकि उन्हें सत्य समझ में आयेगा नहीं और यदि आप उनके सामने सत्तिका प्रतिपादन करेंगे तो आप पर हमला भी कर सकते हैं इसलिए उनलों के समूह से हमेशा दूर रहें यह बोध कता आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताईएगा फिर मिलूंगा एक नए वीडियो में तब तक आप सभी स्वस्त रहें हसते रहें मुस्कुराते रहें जैसरी रादे रादे